तो हेलो गाइस, क्या आपको पता था कि माइक्रोवेव में सबसे पहले क्या बनाया गया था? नहीं पता? आई एम हियर। हाँ यार, माइक्रोवेव में सबसे पहले पॉपकॉर्न को बनाया गया था। क्या इससे पहले आपको ये फैक्ट पता था? क्या आपको पता है भारत के 100 में से 3% लोग ही इनकम टैक्स भरते हैं? वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।